देखिले बड़का दास ने हमने हिनी काम करे से हमें किछु पूरा बुझली यार लेवेट सोनाल से हमने काम करे घर मारा वाला देखिए साहब यहाँ गाना सुनो जो हमें नहीं बोला वीडियो बनाया जो एकदम पूरा एकदम बुझली ठीक है ना एकदम डेली डेली लाइक करता रहे कर सब्सक्राइबर कर रही केरा वीडियो एकदम पूरा देखबी आ देखिले भाई काम चल रहा है रेलवे स्टेशन बुझली गला घर मारा रेलवे स्टेशन देखिले हमन ये से 5-6 को देखली हेलो पूरा खतरनाक खतरनाक वीडियो आता है तो देखिले ठीक है गला घर मारा रेलवे स्टेशन तो यदि अभी देखली कि यहाँ एक कमा कर से ढले हो तो यहाँ बुझली आ देखिले यार झटवनियो साफ कर ला तो हमने साफ करना करबो तो पूरा कर दो ठीक है ना देखिले यार हमारे हिसाब से यहाँ 10 बैठलो आ तो आर चीज देखा छै रुक यहाँ पूरा एकदम यहाँ बनते वो पुल ठीक है ना यहाँ बैठे वाला ठीक है अरे यहाँ जान जी की होदन जी इटा जो कोड़े रस पीटा ना इटा अखनी यहाँ ढाले हो तो बुझली तुमको देखा छी कि रंगा ढाले हो तो अखनी देखी तुमको देखा छी नहीं अगले यार ये कम ढाले हो तो यहाँ बुझली यहाँ इरकम जहाँ ढाला छी रंगा सरे कहीं हूँ ढाले हो तो देखिले यार पूरा खतरनाक एकदम कोड़ी गल छी हमनी और ये गोल नहीं वो पार कोड़े लातो और वो पार कोड़े लातो बुझली देखिले वो पार देखा ना घसनी वे जनी साफ कोड़े लागतो यार एकदम डेली डेली वीडियो देखते रही बड़का दस नाम और लाइक सब्सक्राइबर करी लिखे ठीक है ना आ देखिए वहाँ की बोल जो देखिले वे हाँ साहब फोटो ले ले बुझली वो फटवा ले लियो हाँ हाँ तर ले ले छियो सर ले लियो ले यार यहाँ काम चल रहा चौक नहीं रह बेटे सुनो देखले ले यार काम चल रहा है खतरनाक वाला है तो यार पटरी लगा बुझली हम डेली डेली वीडियो आ रहा देखबी एकदम अरे ये लो घर मारा बुझली वो बस्तिया देख छोटा घर मारा लगो जो बस्तिया है जो डबरवा देखे छोटा घर मारी लगा बुझली जितना सुंदर साफ घर मारा हमने सरसा चल बड़का दसनी